अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। गर्मियों में फ्रिज प्रॉपर तरीके से कूलिंग नहीं करती, तो कूलिंग को दोस्तों पूरा करने के लिए या बढ़ाने के लिए आज मैं आपको 10 ऐसे टिप्स बताऊंगा। अगर आप उन पर अमल करेंगे तो इंशाल्लाह ताला आपकी फ्रिज प्रॉपर तरीके से कूलिंग भी करेगी और इसी के साथ साथ आपकी बिजली के बिल में भी इंशाल्लाह ताला पहले की निस्बत काफ़ी हद तक कमी आएगी। क्योंकि दोस्तों जब फ्रिज प्रॉपर तरीके से कूलिंग नहीं करती तो वो ज़्यादा देर वर्क करती है कूलिंग को पूरा करने के लिए। जब तक कूलिंग पूरा नहीं होती है तब तक फ्रिज चलती रहती है, तो जिससे हमारे बिजली का बिल ज़्यादा आता है। जब हम इन 10 टिप्स पर अमल करेंगे तो इससे हमारे बिजली के बिल में भी काफ़ी हद तक कमी आएगी। तो बिना टाइम ज़ाया किए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले टिप्स दोस्तों ये है कि आपने फ्रिज को जहाँ पे भी रखा हुआ है, आपने चाहे कम रूम में रखा हुआ है, बाहर रखा हुआ है, कहीं पे भी रखा हुआ है, तो आपने इस चीज़ का लाजमी ध्यान रखना है कि आपकी फ्रिज का और उस दीवार से तकरीबन जो फासला है वो दोस्तों 1 से 1.5 फुट लाजमी होना चाहिए। कम अज़ कम 1 फुट लाजमी रखें ताकि हवा की सर्कुलेशन हो सके। आपने फ्रिज को ऐसी जगह रखें, गर्मियों में दोस्तों ख़ास तौर पे ऐसी जगह रखें जहाँ से हवा की सर्कुलेशन हो सके, ताकि ये जो जाली लगी हुई है ये दोस्तों बहुत ज़्यादा गर्म होती है। आप इसको हाथ लगाएंगे तो आपको ये फील होगी, ये बहुत ज़्यादा हीट होती है, हीटअप होती है, गर्म होती है, क्योंकि ये जाली ज़्यादा हीटअप ना हो, यहाँ से ये ठंडी रह सके। दूसरी टिप ये आपने देखनी है कि यहाँ पे आप देखें, इस पर आपको यहाँ पे डस्ट नज़र आ रही है, ये मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखें ये डस्ट। तो आपने क्या करना है कि महीने में 1 दफ़ा या 2 दफ़ा जब भी आपको ये महसूस हो कि भाई आपकी ये जो जाली है इस पर काफ़ी ज़्यादा डस्ट आ गई, तो आपने इसको एक ब्रश की मदद से साफ़ कर देना है। आप कपड़े से कर लें या ब्रश से कर लें, ज़्यादा बेहतर ये होगा कि आप इसको ब्रश की मदद से साफ़ कर लें। तो आपने इसको ब्रश की मदद से साफ़ करना है ताकि ये बाहर के टेम्परेचर को अच्छी तरह से सेंस कर सके और इसके जो अंदर जो गैस है वो सही तरह से दोस्तों वर्क कर सके, ताकि हमारी फ्रिज की कूलिंग को पूरा कर सके। तो टिप नंबर 3 है दोस्तों, वो ये है कि आपने दोस्तों यहाँ पे देखना है कि ये जो कंप्रेसर होता है दोस्तों, कंप्रेसर के ऊपर आपको देखें ये वाटर की ट्रे नज़र आती है। मैं आपको ये दिखा देता हूँ, ये पानी की ट्रे है दोस्तों, ये नज़र आएगी। तो ये इस पानी के ट्रे में अब इस टाइम देखें पानी नहीं है, तो आपने इस चीज़ का लाजमी ध्यान रखना है कि गर्मियों में आपने इस ट्रे के अंदर 2 से 3 मरतबा दिन में पानी डाल देना है, ताकि यहाँ से कंप्रेसर को ठंडा रखने के लिए ये ट्रे इसके ऊपर लगाई जाती है ताकि कंप्रेसर ठंडा रहे। तो आपने इसके अंदर लाजमी गर्मियों में 2 से 3 गिलास पानी डाल देना है। तो टिप नंबर 4 दोस्तों ये है कि आपने इसके डोर्स की जो रबड़ है यानी कि उसको लाजमी चेक कर देना है। वो ये इस तरह के आपकी जो डोर हैं वो फ्रिज के साथ टाइटली यानी कि बंद होने चाहिए, इनमें किसी किस्म का गैप नहीं होना चाहिए, ताकि यहाँ से भी आपकी कूलिंग जो कि लीक ना हो। टिप नंबर 5 दोस्तों ये है कि आपने थर्मोस्टेट की दोस्तों सही सेटिंग कर देनी है। गर्मियों में कौन सी सेटिंग की जाती है, किस तरह से सेटिंग की जाती है, आपने थर्मोस्टेट को सही तरह से एडजस्ट कर देना है, ताकि आपका जो फ्रिज है वो सही तरह से कूलिंग भी करे और आपके बिजली के बिल में भी कमी है। इस पर एक मैंने वीडियो बनाई हुई है कि आप वो मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। टिप नंबर 6 दोस्तों, आप ये देखें कि आपको ये ट्रेज नज़र आ रही हैं जहाँ पर हम अपने फ्रिज में कोई भी सामान रखते हैं ठंडा रखने के लिए। तो उसके लिए आप देखें कि इनमें आपको देखें ये अक्सर औकात ये होता है कि इनमें आप देखें कि ये गैप बना हुआ है। ये कंपनी दोस्तों इस वजह से देती है ताकि आपकी जो कूलिंग है वो पूरी फ्रिज में सर्कुलेट हो सके। और अक्सर औकात घरों में क्या होता है कि यहाँ पर एक शीट बिछा देते हैं इसके ऊपर, इस पोर्शन पे भी, इस पोर्शन यानी कि इन तमाम ये जो ट्रेज लगी हुई हैं इनके ऊपर शीट बिछा देते हैं, इस नीयत से या इस वजह से कि अगर हमारी फ्रिज में कोई किसी किस्म की भी कोई चीज़ गिरती है तो वो नीचे वाली कोई भी चीज़ पड़ी है जैसा कि इस जग में या किसी चीज़ में पानी पड़ा है, दूध पड़ा है, तो वो उसके ऊपर ना गिरे। तो इससे ये होता है कि आप अगर इसके ऊपर रखेंगे तो दोस्तों वो कूलिंग जो है वो पूरे पोर्शन में सही तरह से डिवाइड नहीं होगी, तो आपकी जो एक पोर्शन होगा उसमें कूलिंग सही तरह से होगी, दूसरे में नहीं होगी, इस तरह से आपकी चीज़ें ख़राब हो जाएंगी। टिप नंबर 7 दोस्तों ये कि आप देखें कि आपकी ये जो कूलिंग प्लेट है आप जो कंपनी ने लगाई होती है, आप देखें कि उसका साइज़ सिर्फ इन 2 ट्रेज तक ही आता है, ऊपर वाली और नीचे वाली। तो इसका मतलब ये हुआ कि इन 2 ट्रेज में जो कूलिंग होगी वो बहुत ज़्यादा होगी, यानी कि इन 2 ट्रेज में कूलिंग प्रॉपर होगी। तो आपने ये चीज़ लाजमी ध्यान रखना है, इस चीज़ को लाजमी मद्देनज़र रखना है कि आपने इन ट्रेज में वही चीज़ें रखनी हैं जो कि कम कूलिंग पर ख़राब हो जाती हैं, यानी कि ज़्यादा कूलिंग जो कम कूलिंग नहीं बर्दाश्त कर सकती, आपने इन पर वो तमाम चीज़ें रखनी हैं। और इसके बाद जो नीचे वाली ट्रे है इसमें आपने वो चीज़ें रखनी हैं दोस्तों जो कि कम कूलिंग पर भी सर्वाइव कर जाएँ, जिन्हें ज़्यादा कूलिंग की ज़रूरत नहीं होती। जैसा कि आप नीचे वाला पोर्शन देखिए, इसमें सब्ज़ी वगैरह रखी जाती है क्योंकि उसको ज़्यादा जो है वो कूलिंग की ज़रूरत नहीं होती, इसलिए इस पोर्शन में हम सब्ज़ियाँ या फल फ्रूट वगैरह रखते हैं। तो टिप नंबर 8 मैं आपको बता दूँ, तो दोस्तों टिप नंबर 8 है कि आपने अपने फ्रिज का जो डोर है उसको बार बार नहीं खोलना, क्योंकि दोस्तों अक्सर घरों में इस तरह से किया होता है कि भाई इसके अंदर दोस्तों
जो पानी की बोतल्स हैं वो रखी होती हैं 15, 20, 8, 10 जिस तरह भी होती हैं पानी की यहाँ पे बोतल्स वगैरह रखी होती हैं। तो वो फिर क्या होता है कि जब किसी को पानी की बोतल ज़रूरत होती है या जब हमें पानी की ज़रूरत होती है तो हम क्या करते हैं, बार बार फ्रिज खोलकर पानी की बोतल निकालते हैं, गिला पानी पीते हैं और फिर दोबारा रख देते हैं। तो इस तरह से भी हमारी फ्रिज की जो कूलिंग है वो भी ज़ाया होगी। तो इसके हल के लिए आप ये करें कि आप इसके लिए कूलर बना कर रख लें ताकि आपको बार बार फ्रिज को ओपन ना करना पड़े। हमारा मेन मकसद है फ्रिज को बार बार ओपन ना करना, चाहे वो आप पानी की वजह से ओपन करते हैं या किसी वजह से भी, क्योंकि गर्मियों में सबसे ज़्यादा मसला पानी का ही होता है, इसलिए ज़्यादा घरों में ये पानी वाला ही मसला होता है। तो इसलिए आपने इस चीज़ को लाजमी ध्यान रखना है कि आप फ्रिज को बार बार ओपन ना करें। टिप नंबर 9 दोस्तों ये कि आप अपने फ्रिज में पानी के बर्तन रखते हैं बर्फ़ जमाने के लिए, तो आपने ये चीज़ लाज़मी ध्यान रखना है कि पानी के बर्तनों को मुकम्मल फुल नहीं करना, मुकम्मल भर के नहीं रखना, क्योंकि उससे पानी जो होगा बर्फ़ जब जमेगी तो पानी जो दोस्तों वो बाहर नीचे गिर सकता है और नीचे गिरने की वजह से इस पर बर्फ़ वगैरह दोस्तों जम जाती है और जिसकी वजह से हमारी फ्रिज की कूलिंग कम हो जाती है। अक्सर हमारी फ्रिजों में ये होता है कि यहाँ पर और नीचे फ्रीज़र में नीचे वाले पोर्शन में बहुत ज़्यादा बर्फ़ की मोटी तह जमी होती है और हम समझते हैं कि हमारी फ्रिज अच्छी कूलिंग कर रही है, ऐसा हरगिज़ नहीं होता। ज़्यादा बर्फ़ जमने की वजह से हमारी फ्रिज की कूलिंग कम हो जाती है। उस पर एक मैंने वीडियो बनाई है, आप वो मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। टिप नंबर 10 दोस्तों वो ये कि बर्फ़ जमाने के लिए हमें कौन से बर्तन इस्तेमाल करने चाहिए। दोस्तों आप वैसे तो कोई भी बर्तन इस्तेमाल कर दें, लेकिन अगर आपको बर्फ़ की ज़्यादा ज़रूरत होती है, बार बार आपको बर्फ़ की ज़रूरत होती है, गर्मियों में ज़्यादा पानी इस्तेमाल होता है आपके यहाँ, तो फिर आप इस चीज़ का लाजमी ध्यान रखें, क्योंकि बाज़ औक़ात घरों में एक ही फ्रिज होती है और 4-5 घर होते हैं, तो उसमें बार-बार जो है वो बर्फ़ की ज़रूरत होती है। तो उसके लिए आप क्या करें, सिल्वर के बर्तन इस्तेमाल करें। सिल्वर के बर्तन जो कि हैं वो दोस्तों अच्छे कंडक्टर होते हैं कूलिंग के, तो उनमें बर्फ़ इनकी निस्बत दूसरे बर्तनों की निस्बत बहुत जल्दी जो कि वो जम जाती है। तो अगर आपको दोस्तों ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब लाज़मी कीजिएगा। इस तरह